हेल्पन दोस्तों, तो सुबह के बज गए 6 और हम करने वाले हैं योगा। आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वार्म अप कर लेते हैं। देखिए शुरू हो जाइए जल्दी जल्दी फटाफट। देखिए सबसे पहले अपनों को वार्म अप करना है। पाँव को एकदम गर्म करना। वार्म अप मतलब गर्म, क्योंकि गर्म हो गए तो अपन चाहे जैसे इसको मोड़ सकते हैं। ऐसे चले जाओ, ऐसे दोनों पैर को ऐसे चित कर ले और ऐसे चलाओ। ऐसे ऐसे जैसे आप चलो, इतने दूर करो। हाँ ऐसे दो हाथ कैसे लाओ, थोड़ा थोड़ा, तो अपनी जो बॉडी का फैट है ना ये कम होगा धीरे धीरे। हाँ हाँ ऐसे चलाओ, कम से कम 20 सेकंड तक करना आपको। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ऐसे। सांस भर जाए तो सांस ले लेना चाहिए ना। चलो अब अनुलोम विलोम कर लेते हैं। जब ऐसे बैठ ऐसे बैठ करके मेरे साथ साथ करते जाइए यार। सांस खींचो, फिर इस पैर से यूं, इस हाथ से ऐसे। चलो अपने यहाँ पे हाथों को ऐसे लगो, यूं ऐसे चलाओ चलाओ, आराम आराम से चलाते जाओ। ऐसे चलाते जाओ, आराम आराम से चलाते जाओ। फिर क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज ऐसे। ऐसे चलाओ, ऐसे स्वस्थ। जो अपने हाथ को दोनों ऐसे करो, यूं चलाओ, ऐसे चलाओ, फिर ऐसे ऐसे ऐसे। ऐसे अब चक्की चलाओ आसन। चक्की चलाओ, चक्की चलाओ, ऐसे ही चलाओ चलाओ। ये अपने हाथ के जो अंगूठे है ना, इससे आगे तक हाथ जाना चाहिए कम से कम। ऐसे जब हाथ आगे तक जाएगा तो अपने जो फैट है ना ये कम होगा। ये जो मसल से यहाँ के कम होगा। हाँ ये जो फैट बढ़ रहा है ना, इससे अपने हाथ वहां तक नहीं पहुंच पा रहे हैं ये। क्यों? जैसे अगर फैट बढ़ता है ना तो फिर इससे गैस बनती है। गैस बनती है तो कई तरह की बीमारियां होती है। तो उस बीमारियों को दूर करने के लिए अपनों को यहाँ तक का योगा करना जरूरी है। ऐसे ऐसे यूं ऐसे चलना, फिर ऐसे अंगूठे पकड़ो। पहले तो अंगूठे पकड़ने में नहीं आ रहे हो बहुत सारे लोगों को। तो अंगूठे पकड़ने में नहीं आ रहे हैं, अंगूठे पकड़ने में आ जाते हैं तो फिर ऐसे, फिर घुमाओ ऐसे, फिर ऐसे, इस तरीके से घुमाते जाओ। अपने हाथ ऐसे कीजिए, ऐसे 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 ऐसे। अपने हाथ को ऐसे चलाओ, ऐसे। इस हाथ को ऐसे चलाओ, ऐसे। इस अंगूठे को लगाओ ऐसे यूं, ऐसे ऐसे। अपने हाथ को ऐसे चलाओ, ऐसे चलाओ, ऐसे रहो,
ऐसे बनाओ, ऐसे। और ये चलाओ, चलो चलो चलो, जोर जोर चलाओ। जब ऐसे चलाएंगे तो इतनी उड़ाएंगे ना, तो ये जो फैट यहाँ का कम हो जाएगा और कमर का दर्द छुमंतर गायब हो जाएगा। कमर का दर्द होगा ही नहीं आपको, निकल जाएगा कमर का दर्द। कमर दर्द क्यों होता है मानो? इसलिए होता है क्योंकि उसमें जो यहाँ जो ब्लड है वो जम हो जाता है, वो चलता नहीं, इसलिए जाम हो जाता है, इसलिए कमर का दर्द होता है। अगर ब्लड चलता रहेगा तो जाम होगा ही नहीं और आप स्वस्थ रहेंगे। चला, ऐसे ऐसे चलते जाओ मेरे साथ, सब चलते जाओ। चलो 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 चलो। देखो अब ऐसे चलो, यूं एक पैर को ऐसे करो, ऐसे, फिर दूसरे पैर को ऐसे करो और ऐसे। ऐसे अपने हाथ को ऐसे करो, यूं ऐसे करो, ऐसे ऐसे 10 बार करनी है क्रिया, 10 बार। और गर्दन कैसे करो? नहीं, हाँ जो करो गर्दन को ऐसे करो, हाँ। फिर धीरे धीरे ऐसे करो। अपने जो गर्दन है ना, इसको यूं, हाँ, गर्दन शक्ति विकासक क्रिया। ऐसे गर्दन का दर्द, ऐसे पहले दाईं तरफ ले जाओ, फिर बाईं तरफ, ऐसे, फिर नीचे लाओ, सामने लाओ, फिर पीछे ले जाओ। और ये गर्दन का जो योग है ना, धीरे धीरे करना है, आहिस्ता आहिस्ता, जोर से नहीं करना, आहिस्ता आहिस्ता। इसको ऐसे घुमाओ, बाएं तरफ से घुमाओ, दाएं तरफ से, देखो आराम आराम से। ऐसे देखो, कपालभाति कीजिए, देखो सांस भर के छोड़ो, ऐसे। जब अपने हाथ को ऐसे चलाओ, इस तरह चलाओ, ऐसे चलाओ, चलो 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 मेरे साथ चलाते जाओ। चलाओ चलाओ, अच्छे जोर जोर चलाओ। एक महीना तक योगा कर लिया तो शरीर बिल्कुल पतला हो जाएगा, 10 किलो वजन कम हो जाएगा। 1 किलो नहीं, 10 किलो, 10 kg। पर तभी होगा रोटी, एक रोटी कम खाए रोज, 2 रोटी ही खाए बस डेली। अगर आप 4-4, 5-5 खाए, 6-6 खाएंगे तो फिर कुछ नहीं होगा, फिर तो और बढ़ेगा। चलो अपन ऐसे पाँव फैलाए, दो ऐसे, ऐसे चलो, ऐसे करो, ऐसे ऐसे, इस तरीके से। ऐसे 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 करो, ऐसे सुईने करना, 1-2 क्रिया ऐसे ऐसे करो। जब आप वज्रासन करेंगे ऐसे, यूं कमर दर्द सीध हो जाएगी। देखो ऐसे ऐसे चलो, मेरे साथ साथ चलाओ, ऐसे बैठ जाओ, ऐसे आराम से बैठो बैठो बैठो। देखिए इस तरह से बैठ जाओ आराम से, और अपने हाथ को ऐसे करो,
फिर ऐसे ले जाओ, ऐसे ऐसे ऐसे। अनुलोम विलोम करो चलो। ऐसे बैठो बैठो ऐसे बैठो, बैठ जा आराम से, बैठो बैठो आराम से बैठो, बैठ जा बैठो, कुछ भी नहीं होगा, बैठो, अरे आराम से बैठो से एक दो बार, बैठो आराम से, धीरे धीरे बैठो से, बैठ जा, सो कुछ भी नहीं होगा, बस बैठ जा, बैठ जा, धीरे धीरे होगा सब कुछ। आप सोचोगे एक दिन में मैं आराम से बैठ जा, नहीं होगा। मैं रोज कर रहा हूँ इसलिए अच्छा हो जाता है। जिस कोई को तो ऐसे बैठने में भी दिक्कत होती है। अब कितनी देर बैठा, आराम से बैठा हूँ। हर कोई आदमी नहीं बैठ सकता ऐसा, क्योंकि उनके पैर में दर्द, कमर में दर्द, में कुछ भी दर्द मस्त। तो आप चाहते हो हम भी ऐसे बैठ जाए रिलैक्स होके, तो धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता आप रोज डेली अभ्यास करेंगे तो आप बैठ सकते हैं। इसके साथ अपन और अभ्यास करें, देखो ऐसे हो गया। इसके बाद अपन ऐसे हाथ को ऐसे घुमाएं, चलो ऐसे चलो, ऐसे ऐसे से कंधे का दर्द, यहाँ ऐसे चलो, ऐसे पूरे हाथ को, दोनों हाथ को ऐसे करके यूं सीधे, यूं सीधे लाओ ऐसे, यूं पूरी आपको करना 10 सेकंड ऐसे, 10 सेकंड तक करते जाओ ऐसे ऐसे। फिर ऐसे ऐसा चलो, सीधे यूं, सीधा हाथ सीधा करो, यूं सीधा, यूं सीधे, हाँ यूं चलो, ऐसे चलो ऐसे। चलते जाओ चलते जाओ चलते जाओ चलते जाओ ऐसे। अच्छा ऐसे, चलो अब करें हम लेटने वाले आसन, लेट का आसन। ऐसे ये कमर दर्द के लिए बहुत फायदे हैं। कमर दर्द, पेट दर्द, सब दर्द खत्म, कोई दर्द बाकी नहीं बचेगा आज। ऐसा अपने हाथ पैरों को ऐसे उठाओ और रोक के रखो इसको, ऐसे रोक के रखो थोड़ी देर, 10 सेकंड। दस सेकंड तक रोक के रखो, जिससे क्या होगी, फसली है ना ये, इसका बिल्कुल फैट कम हो जाएगा ऐसा। फिर अपने पैर को धरो ऐसे करो, ऐसे, और जितनी टूटी है यहाँ लगाने की कोशिश करो। देखो इसको इस तरीके से करना है। देखो इसे चलाओ, इससे चलाओ,
देखो ऐसे लगाओ, एक पैर को अंगूठे को यहाँ लगाना आपको, ऐसे ऐसे ऐसे। इसके बारे से लेट जाइए और हाथ को दोनों पैरों पे ऐसे चलाओ, ऐसे ऐसे। फिर भुजंगासन देखो, ये पोजीशन अपने को 10 सेकंड तक लेना है, ऐसे। अब लास्ट पोजीशन देखो, इसमें कितने देर, 20 सेकंड तक लेना आपको। देखो ऐसे। ऐसे पैर को चलाओ, इस तरह से चलो, ऐसे ऐसे चलो। ऐसे ऐसे अब देखो, ये वाला अंगूठा कोनी इस पैर को लगाना है, देखिए, और उल्टा वाला इसको लगाना है। देखो ऐसे। ऐसे ऐसे।
तो थैंक यू दोस्तों, इस तरह से योगा घर पे कराइए और करते रहिए, रोज़ करिए, क्योंकि शरीर को रोज़ योगा करने से शरीर स्वस्थ रहेगा और मस्त रहेगा, आनंददायक रहेगा। थैंक यू दोस्तों।